बीमार होने पर 80% लोग सूप क्यों चाहते हैं? क्या इसके पीछे कोई असली साइंस है? चलो पता करते हैं। गरम सूप आपको हाइड्रेटेड रखता है और आपके गले को आराम देता है। शोरबा आपको हाइड्रेटेड रखता है और आपके गले को आराम देता है। अदरक डालो, ये नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर है। लहसुन डालो, ये नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर है। संतरे जैसे खट्टे फल आपको विटामिन सी देते हैं। अगर आपके पेट खराब लगे तो सादे चावल मत भूलो, टोस्ट मत भूलो। याद रखो, जंक फूड छोड़ो और इन फूड्स को आपको ठीक होने में मदद करने दो।